आज मैं बनाऊंगी सर्दी जुकाम खांसी को दूर भगाने की ज़बरदस्त मज़ेदार घरेलू भुने हुए सोयाबीन। इन्हें हमारी गढ़वाली भाषा में हम बोलते हैं भट। आप भी अपने घर में इन्हें बनाओ झट और अपनी पूरी फैमिली के साथ बैठकर गरम गरम चाय के साथ खाओ सट और अपनी सर्दी जुकाम खांसी को भगाओ खट और ठंडी को बोलो हट हट। ये लीजिए, भर गई है मेरी भी थाली, अब जल्दी से करूँगी मैं इसे खाली।